हेलो एवरीवन, आज हम रेशनल नंबर्स देखेंगे और आज हम देखेंगे इंसर्टिंग रेशनल नंबर्स बिटवीन टू गिवन रेशनल नंबर्स, यानी दिए हुए दो रेशनल नंबर्स के बीच में हम रेशनल नंबर्स को इंसर्ट करेंगे। तो चलिए इसे हम स्टार्ट करें। इसका जो स्टेटमेंट है, इफ ए एंड बी, इफ ए एंड बी आर टू रेशनल नंबर्स, रेशनल नंबर्स, देन ए प्लस बी डिवाइडेड बाई टू इज ऑल्सो अ रेशनल नंबर, इज ऑल्सो अ रेशनल नंबर एंड इट्स वैल्यू लाइज बिटवीन ए एंड बी, लाइज बिटवीन ए एंड बी। यानी कहने का मतलब है कि इफ ए एंड बी आर टू रेशनल नंबर्स, then a plus b divided by 2 is also a rational number and its value lies between a and b। अगर a और b दो rational numbers हो तो a plus b divided by 2 is also a rational number। a plus b divided by 2 भी एक rational number होगा और इसका value जो है a और b के बीच में lie करेगा। so चलिए इसे हम example से देखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ कह सकते हैं कि if a is less than b, this implies a is less than a plus b divided by 2 is less than b, क्योंकि a plus b divided by 2 का जो value है a और b के बीच में lie करेगा। so हम यहाँ लिख सकते हैं कि if a is less than b, this implies a is less than a plus b divided by 2 is less than b। so इस तरह से यदि हम यहाँ example लें, 5 is less than 8, 5 और 8 दो rational numbers हैं, so 5 is less than 8, this implies हम लिख सकते हैं 5 is less than 5 plus 8 divided by 2 is less than 8, this implies हम लिख सकते हैं 5 is less than 6.5 is less than 8। so इसी तरह से if a is greater than b, this implies हम लिख सकते हैं a is greater than a plus b divided by 2 is greater than b, so 8 is greater than 5, this implies हम लिख सकते हैं 8 is greater than 8 plus 5 divided by 2 is greater than 5, this implies हम लिख सकते हैं 8 is greater than 6.5 is greater than 5। so यहाँ 6.5 जो है वो 5 और 8 के बीच में एक rational number है। so यहाँ हम एक example लेंगे, insert one rational number between 2 and 3, 2 और 3 के बीच में हमें एक rational number insert करना है। so the given rational numbers are, the given rational numbers are 2 and 3। so 2 and 3 जो है हमारे पास दो दिए हुए rational numbers हैं, अब इनके बीच में हमें एक rational number insert करना है। so the given rational numbers are 2 and 3, the rational number between, the rational number between 2 and 3 will be equal to 2 plus 3 divided by 2 is equal to, हम लिख सकते हैं 5 by 2 is equal to, हम लिख सकते हैं 2 whole 1 by 2। so यहाँ 2 whole 1 by 2 जो है एक rational number है जो कि 2 और 3 के बीच में है। so इस तरह से हम लिख सकते हैं 2 is less than 2 plus 3 divided by 2 is less than 3, so 2 is less than 5 by 2 is less than 3, so 2 is less than, यहाँ हम 2.5 भी लिख सकते हैं less than 3, so 2.5 एक rational number है जो कि 2 और 3 के बीच में lie करता है। so यहाँ हम एक और example लेंगे, insert two rational numbers between 7 and 8, 7 और 8 के बीच में हमें two rational numbers insert करना है या दो rational numbers को insert करना है। so चलिए इसे हम शुरू करें। given rational numbers are, given rational numbers are 7 and 8, the given rational numbers are 7 and 8, so is equal to, हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं 7, और 7 और 8 के बीच में यदि हम एक rational number को insert करें तो यहाँ हम लिख सकते हैं 8, यहाँ हम लिखेंगे inserting one rational number between 7 and 8,
between 7 and 8. So inserting one rational number between 7 and 8. So इस तरह से हमने 7 और 8 के बीच में एक रेशनल नंबर इंसर्ट किया. सो इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं 7, यहाँ 15 डिवाइडेड बाय 2, और यहाँ हम लिख सकते हैं 8. इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं 7.5, इसका जो वैल्यू होगा 7.5, और यहाँ 8. अगेन यदि हम चाहें तो यहाँ 7 और 7.5 के बीच में एक रेशनल नंबर इंसर्ट कर सकते हैं. इस तरह से हमें 7 और 8 के बीच में दो रेशनल नंबर मिलेंगे. सो यहाँ हम लिख सकते हैं 7 plus 7.5 divided by 2, again यहाँ 7.5 और यहाँ 8. यहाँ हम लिख सकते हैं inserting one rational number between 7 and 7.5. So यहाँ हम लिख सकते हैं inserting one rational number between 7 and 7.5. So is equal to हम लिख सकते हैं 7, यहाँ हमें मिलेगा 14.5 divided by 2, यहाँ 7.5 और यहाँ 8. So is equal to हमें मिलेगा 7, और इसका जो वैल्यू होगा 7.25, यहाँ 7.5 और यहाँ 8. इस तरह से 7 और 8 के बीच में हमें दो रेशनल नंबर्स मिले. सो यहाँ जो दो रेशनल नंबर्स हैं 7.25 और 7.5, ये दोनों रेशनल नंबर 7 और 8 के बीच में लाया करते हैं. सो हमारे पास एक एग्जांपल है, इंसर्ट टू रेशनल नंबर बिटवीन 7 एंड 8. सो गिवन रेशनल नंबर्स आर 7 एंड 8. हमारे पास दो रेशनल नंबर 7 और 8 हैं, इनके बीच में हमें दो रेशनल नंबर्स इंसर्ट करना है. सो गिवन रेशनल नंबर्स आर 7 एंड 8 इज इक्वल टू, हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं, 7 और 8 के बीच में यदि हम एक रेशनल नंबर इंसर्ट करें तो हम इस तरह से इसे लिख सकते हैं. 7, इसके बाद 7 प्लस 8 डिवाइडेड बाई 2, और यहाँ हम 8 लिखेंगे. यहाँ हम लिखेंगे इंसर्टिंग वन रेशनल नंबर बिटवीन 7 एंड 8. 7 और 8 के बीच में हमने एक रेशनल नंबर इंसर्ट किया. इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं 7.5 और यहाँ 8. अब हम 7.5 और 8 के बीच में एक रेशनल नंबर इंसर्ट करेंगे, जिससे कि हमें 7 और 8 के बीच में दो रेशनल नंबर्स मिलेंगे. पहले हमने 7 और 7.5 के बीच में एक रेशनल नंबर इंसर्ट किया था, जिससे कि हमें 7 और 8 के बीच में दो रेशनल नंबर्स मिले थे. अभी हम यहाँ 7.5 और 8 के बीच में एक रेशनल नंबर इंसर्ट कर सकते हैं. सो हम यहाँ लिखेंगे 7.5, अब यहाँ 7.5 प्लस 8 डिवाइडेड बाई 2, यहाँ हम लिखेंगे 8, और यहाँ लिख सकते हैं inserting one rational number between 7.5 and 8. So 7.5 और 8 के बीच में हम एक रेशनल नंबर इंसर्ट करेंगे. सो यहाँ 7.5 और यहाँ हमें मिलेगा 7.75 और इसके बाद 8. सो यहाँ 7.5 और 7.75 दो रेशनल नंबर्स हैं जो कि 7 और 8 के बीच में लाई करते हैं. सो यहाँ हम एक और एग्जांपल लेंगे, इंसर्ट थ्री रेशनल नंबर्स बिटवीन 3 and 4. 3 और 4 के बीच में हमें थ्री रेशनल नंबर्स इंसर्ट करने हैं. सो गिवन रेशनल नंबर्स आर 3 and 4. 3 और 4 के बीच में हमें थ्री रेशनल नंबर्स इंसर्ट करने हैं. सो सबसे पहले हम 3 और 4 के बीच में एक रेशनल नंबर इंसर्ट करेंगे. सो यहाँ हम लिख सकते हैं इज इक्वल टू 3 plus 4 डिवाइडेड बाई 2, जो होगा वो 3 और 4 के बीच में एक रेशनल नंबर हो. 4 इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं 3, यहाँ 7 डिवाइडेड बाई 2 और यहाँ 4. इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं 3, और इसका जो वैल्यू होगा 3.5 और यहाँ 4. अगेन यदि हम 3 और 3.5 के बीच में एक रेशनल नंबर इंसर्ट करें, और इसी तरह से 3.5 और 4 के बीच में भी एक रेशनल नंबर इंसर्ट करें, तो हमें 3 और 4 के बीच में टोटल 3 रेशनल नंबर्स मिलेंगे. सो हम यहाँ 3 और 3.5 के बीच में एक रेशनल नंबर इंसर्ट करेंगे. सो 3 हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं 3 प्लस 3.5 डिवाइडेड बाय 2, यहाँ लिखेंगे 3.5, अगेन हम लिख सकते हैं 3.5 प्लस 4 डिवाइडेड बाय 2 और यहाँ 4. इस तरह से हमने यहाँ 1, 2 और 3,
यहाँ हमने तीन रेशनल नंबर्स इंसर्ट किया है जो कि 3 और 4 के बीच में लाई करता है, इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं 3 और यहाँ लिखेंगे 6.5 डिवाइडेड बाई 2, यहाँ लिखेंगे 3.5, इसके बाद यहाँ मिलेगा 7.5 डिवाइडेड बाई 2 और यहाँ 4 इज इक्वल टू जो इसका फाइनल वैल्यू होगा 3, यहाँ 3.25, यहाँ 3.5, अगेन इसे हम लिख सकते हैं 3.75 और यहाँ 4। सो यहाँ 3.25, 3.5 और 3.75 3 रेशनल नंबर्स हैं जो कि 3 और 4 के बीच में लाइन करते हैं। सो इस तरह से हम किसी भी दो दिए हुए रेशनल नंबर्स के बीच में अनगिनत रेशनल नंबर्स को इंसर्ट कर सकते हैं।